अभी उठी हो? हेलो, हाँ अभी उठी हूँ। हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं आप सब अच्छे होंगे। आज का दिन आपके लिए शुभ हो। बिस्किट अभी ना शू के अंदर से निकला है। किशोर ने पता नहीं कहाँ से जाके इसके अंदर डाल दिया, जूते के अंदर बिस्किट। ऐसे ऐसे काम रहते हैं हमारे बंदर के। गाइस मेरे नाना है और ये आज गांव से आए हैं हमारे पास। हमें इन्हें मनाना है, कुछ रस्म होती है मनाने की। तो अभी फैक्ट्री आ गए थे नाना, अब हम जा रहे हैं घर। वहाँ पे नाना किशु से भी मिलेंगे। नाना हाय कर दो एक बार, ऐसे कर दो हाय। बाय हाय हाय कर दो। बाय का मतलब तुम जा रहे हो, हाय कर दो या नमस्ते कर दो। नमस्ते। ऐसे दौड़ ले। मामम कर दे बेटा नाना को, मामम कर दे। राम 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 राम। नीचे रोको दो। मामम कर दो। मैं तो कैसा ले लो, मैं चाय पी गया हूँ। मामम कर दे। मामम कर रहा है नाना। जीते रहो बेटे, जीते रहो। साइड में कर देता है। शाबाश शाबाश। कैसे करता है? बंदर की तरह आवाज निकाल रहा। बंदर बोलता है कैटी ऐसे। कैसे करती है? कैटी कैटी कैसे बोलेगी? कैसे बोलती बिल्ली? बिल्ली आशी लोना इसको एक बार। टेम्परेचर हाँ जी। मेरे हस्बैंड को थोड़ा लो लो फील हो रहा है। चक्कर भी आ रहे हैं। और क्या ऐसे उनका फीवर चेक करते हैं। 101.1। गाइस अभी नहीं, लेफ्ट ले लो आप। आरशी मेरे को डॉक्टर के लेके जा रही है। मैंने अपने आप गाड़ी नहीं चलाई क्योंकि चक्कर से आ रहे हैं, तो मुझे थोड़ा रिस्की लगा। दवाई ले ली है बट अभी हालत ख़राब नहीं होती जा रही है। और किशोर के डायपर भी लिए थे अभी। ये गाड़ी कितनी गंदी रखी हुई है अपने पर। गाड़ी कितनी गंदी रखी हुई है आपने। मैं करूँ साफ, सारे काम मैं ही करूँ। पापा ने आपको बोला हुआ है कि लवी को करानी है सारी तीनों। तो फिर मैं कुछ नहीं कर सकता, फिर तो कराना पड़ेगा। ये देखो जी, 1 2 3 4। पर मैं दवाई लेने में प्रो हूँ, ले लेता हूँ। ले लेते हैं तो इसमें दिक्कत नहीं होती। क्या ले आए आप? खिचड़ी आपके लिए पूरी पूरी कॉम्प्लीमेंट्री है। कॉम्प्लीमेंट्री है थोड़ा ताकि मुझे बीमारों वाली फीलिंग ना, बिल्कुल सिंपल है। इसको खा मतलब ताकि मेरे को बीमारों वाली फीलिंग ना आए। अब ये सब आपने करा, थैंक यू, आशीर्वाद। कुछ चाहिए तो फ़ोन कर दूँ? थैंक यू। खिचड़ी ही मिलेगी मतलब। ये बाद में खाता हूँ, फिर बाद में खा लूँगा पूरी। नहीं, ठीक है। और ठंडा पानी मत पीना, गरम और ठंडा मत करना। सॉरी। स्कार्फ अच्छा बना दिया, फुल स्कार्फ बना दिया। ऑब्जर्वेशन डेक इन अबू धाबी। ऑब्जर्वेशन डेक। गुड मॉर्निंग गाइस। आज सुबह उठते ही अब हमारा रूटीन यही बन गया है, अब हम अपना ब्लॉग देखते हैं सबसे पहले। तो अब यही चलता है, ध्यान से देखते हैं। नमस्ते। नमस्ते नमस्ते, जीते रहो। किसू एक बार और हुई थी उल्टी, तो सुबह दवाई दे दी। दे देना दवाई। जैसे बापू बेटे दोनों एक साथ बीमार पड़ गए। हाँ आज नाश्ता करेंगे नाना के साथ, पराठा चाय। किशोर गुड हुक्का पिए। धुआं कैसे निकल रहा ये है? कैसे गया किसू? हाँ देखो इसकी ट्रैक्टर बैठेगा पहले इतना सुन के स्माइल। किशोर बीड़ी वीड़ी नहीं पीनी भाई आपको है? किसू? ओ किसू, क्या है? कभी कभी ऐसी सिचुएशन भी आ जाती है कि मेरे को भी कहीं जाना है, आरशी भी थकी हुई है,
मम्मा के पास तो ये रहता ही नहीं है, तो क्या कर रहे हो उस सिचुएशन में समझ में नहीं आता। सिद्धार्थ भाई क्या हाल? बस भाई साहब बढ़िया। कॉफ़ी मिलेगी राजनगरी, लाइट अगर अच्छी पीनी है तो यहाँ से लेफ्ट ले लो। आ रही है बार बार। भाई पता है वो प्रैक्टिस से मतलब होता है ना। अब मैं खुद देख रहा हूँ अपने व्लॉग्स, तो पहले जो था और अब जो है उसमें बहुत डिफरेंस है। सही बात है। तो ये तो गाइस ये सिद्धार्थ है, सिद्धार्थ यादव। हाँ यहाँ से लेफ्ट। और हम दोनों साथ में कॉलेज में थे। हमारी जो एक्चुअली फ्रेंडशिप शुरू हुई थी वो कॉलेज के भी बाद शुरू हुई, जब हमें पता लगा कि हाँ भाई हमारा और दोनों का माइंडसेट सेम है। एग्जैक्ट डे बताऊँ कौन सा था? हाँ एग्जैक्ट डे था जब हमारा कॉन्वोकेशन डे था। कॉन्वोकेशन डे था, हाँ करेक्ट करेक्ट कॉन्वोकेशन डे था, तब Correct. हमारी कोई शायद गैदरिंग थी। करेक्ट करेक्ट करेक्ट। तब हमारी क्या नाम है बातचीत स्टार्ट। तो हम दोनों साथ बैठ के बहुत ब्रेनस्टॉर्म करते हैं अबाउट लाइफ, अबाउट में बिजनेस के बारे में, ग्रोथ के बारे में, कि भाई कैसे पॉलिश करनी है अपनी लाइफ। और बेटे मेरे तो ये नीचे से उठा के वो अगली बार से मम्मी एक लगा देना इसमें, इतनी जिद करे तो। जैसे जितना तुम दोनों ही करते हो, तुम तो जिद करते हो, अभी तुम दोनों एक महीने से शॉप में अरे मैं दो डॉक्टर के पास होके आ गया 2 हफ्तों में। तेरा आपसे बताओ, तेरे मेरे इसमें फर्क है। इसका इतना बालक का साढ़े नहीं है जितना तेरा है। और मैं मान जाता हूँ यार, इतना कोई मुझे गुस्से में बोले मान जाता हूँ मैं। आपके जैसे नहीं हूँ मैं, सोनीपत फोन मिलाने पड़ते हैं। चलो ये पहले चलेगा। बेटा आप पीछे आ जाओ, आप पीछे आ जाओ बेटा, डॉक्टर के जा रहे हैं हम, इंजेक्शन लग जाएगा। सुई लगेगी सुई। हम अब आ गए हैं आरशी को डॉक्टर के दिखा के। आरशी की भी तबीयत खराब थी और इसे जबरदस्ती हम लेके गए हैं डॉक्टर के। किशु और पापा गए थे दोनों। मम्मा को दिखवाने। मम्मा पूजा कर रही हैं। क्या टाइम हो रहा है? 7 बजे। आज तो टाइम से हो गई पूजा। शाम की तो आपकी ये भी टाइम होता है। नहीं, सुबह की तो आपके टाइम से नहीं हो पाती है। सुबह मम्मी करती है ना 6 बजे। सुबह की मम्मी करती है 6 बजे पूजा, डेली होती है हमारी। बड़ी मम्मी आज फोन पे बात कर रही हैं। बड़ी नमस्ते कर दो, हाय कर दो, हाय। इतनी जल्दी कैसे बन गई? बनी हुई थी। आरशी को फीवर हो रहा है 101। मम्मा इसको कुछ खिलाना है, क्या खिलाऊं? हाँ गाइस अभी जा रहा हूँ मैं ऑफिस। आज 5 तारीख है जनवरी की और 3 दिन से तबीयत बहुत ख़राब चल रही है। थ्रोट इन्फेक्शन हो गया था। डॉक्टर ने रेस्ट करने बोला, मेडिसिन दी। मेडिसिन बहुत स्ट्रॉन्ग थी, नींद पे नींद आई जा रही थी। आज लेट हो गया ऑफिस, लेकिन अब जा रहा हूँ ऑफिस क्योंकि ऐसा लग रहा है कि पता नहीं कितना काम हाथ से छूट रहा है। तो अब जाके थोड़ा वहाँ पे काम देखता हूँ। ये बेस्ट फीलिंग है यार, ऐसे आइटम्स कटने का मतलब है कि अब हमारे यहाँ से डिस्पैच हो चुके हैं, तो ये जितना कटता रहे उतना बेहतर है। ये भी चला गया, 15 के भी चले गए, ये भी चले गए। रखा रहने दो सैंपल के लिए। हेल्प मिलेगी तो।
ऑफिस से निकल चुके हैं, अब जा रहे हैं घर। 6 बज गए हैं, घर चल के चाय पीते हैं एक कप। क्या सही मौसम हो रहा है यार। बज रहे हैं शाम के। पड़ रही है। सब ऐसे डाकू बन के घूम रहे हैं, कोई व्लॉग में किसी का चेहरा नहीं दिख रहा। कैसे करो, किसी के चक्कर में मास्क लगाना पड़ रहा है। देख ओए भैया की किसू पीछे हट जा बेटी। अरे कुछ बस एक किसू ले बिना मास्क के। मेरा बेटी चल चल अंदर चल, बार ठंड हो रही है। चल अंदर चलो, चलो अंदर आ जा। ऐसे किशु बेटी, पापा भी तो आ गए। इधर देख ले, इधर देख ले, हेलो, पापा आ गए। कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं आप सब अच्छे होंगे। हमारी तबीयत खराब है। मम्मा के पेपर हैं ये। आ जाओ, मम्मा को देंगे पेपर। आ जा फटा मम्मा पेपर। आपको लग रहा था ना भूल जाऊंगा? नहीं, मेरे को खुद याद नहीं था। आपको भरोसा था मैं ले आऊंगा। मैं गाड़ी में बैठ गया था, गाड़ी में बैठने के बाद मुझे याद आया कि निकाल लेते हैं। ले बेबी, ले गुड्डा, चाबी ले लो। आप लो की ले ले। ऊपर वाले फ्लोर का जो है इन्वर्टर ख़राब हो गया है। मैं अपने कपड़े लेने आया था तो इन्वर्टर वाले को बुला लिया है, अब आ जाएगा थोड़ी देर में। किशु चले, आप खोलने की ट्राई कर रहे हो ये? इससे मेरा वॉलेट नहीं खुल रहा है। इसे पता है इसमें पैसे हैं, पता है इसमें पैसे हैं।